नाही म्हटलं तर बाहेर उद्या डिझेल खाऊ मग आम्ही एक बार मुद्द्यानं काम तेल फुगतो चूतिया हळन हेरून नंबर फुकी खिचो हेन बा तो बड़े काम दो बड़े काम कर लेते दस 1 घंटा जब रोक ना खुद का काम करते रहो कैसे मतलब पर डे 10 घंटा अरे वो हम 2 दिन बॉडी चलेगी ना लगा ले तो 101 चक्कर बाउंड्री भीतर ऐसे खेलता ना ऐसे हम 100 चक्कर पटक रखा है वैसे चक्कर हम फैलाना है कैसे फिराता बोल सको हाँ क्या कर घंटा चलाएगा घर और बाहर मूवी ना सोचो क्या घंटा चला का दे मूवी नाही और बढ़ ले एक बार